हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसे काढ़े की रेसिपी जो कि आप 2 से 3 शाम अगर पी लेते हैं तो कैसी भी खांसी हो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी दे सकते हैं। विंटर आ रहा है तो जनरली हर किसी को खांसी हो रही है। तो ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा काढ़ा है जिसमें कि बहुत सारे 9 से 10 तरह के इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो कि आपके किचन में हमेशा ही अवेलेबल होता है। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो देखिए, यहाँ पे मैं ले रही हूँ तुलसी का पत्ता, अदरक, गोल मिर्च, ये है मुलेठी या फिर पीपल इसे भी बोल सकते हैं आप, और दालचीनी का टुकड़ा है, 4 से 5 लौंग है, 4 से 5 गोल मिर्च भी है, और मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून सौंफ भी डाला है और उतना ही मैंने यहाँ पे अजवाइन भी डाला है। तो देखिए, सारे चीज़ों को अब हमें करना है क्या कि हल्का सा क्रश कर लेना है। तो मैं बारी बारी से सारे चीज़ों को क्रश सारे चीज़ों का पेस्ट नहीं बनाना है, बिल्कुल दरदरा सा कूट के तैयार करना है। पानी में जाने के बाद सारी चीज़ों का अच्छे से फ्लेवर जो है पानी में एब्जॉर्ब हो सके। तो ये देखिए, सारे चीज़ों को हमें अच्छे से क्रश कर लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से क्रश हो चुकी हैं, तो अब मैं इसे साइड कर दे रही हूँ और एक सॉस पैन चढ़ा ले रही हूँ, और इसमें मैं 6 कप जितना पानी डालूँगी क्योंकि मुझे 3 कप काढ़ा बनाना है। और इसे मैं जला के पानी को आधा करूँगी। तो देखिए, यहाँ पे मैं इंडक्शन को ऑन कर दे रही हूँ और पानी को डाल दे रही हूँ बॉयल होने के लिए। जैसे ही पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए, हमें सबसे पहले इसमें मैं 3 पिंच जितना सॉल्ट डाल दे रही हूँ। आप कोई सा भी सॉल्ट डाल सकते हैं, ब्लैक सॉल्ट, वाइट सॉल्ट, पिंक सॉल्ट, कोई भी इसमें डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डाल चुकी हूँ, और अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ क्या कि जो हमारा मसाला तैयार है काढ़ा का, वो मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। तो सारा अच्छे से डाल देना है और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे अब यहाँ से हमें अच्छे से कुक होने देना है, और पानी जब तक कि आधा ना हो जाए। तो देखिए, इसमें अच्छे से बॉयल आ रहा है। तो अब मैं इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे करके और आराम से 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। आप चाहें तो इसे ढक भी सकते हैं। अगर बच्चों को पिलाना हो तो इसमें चीनी ज़रूर से डालें। मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कड़वा हो जाएगा तो बच्चे नहीं पिएंगे। चीनी डालने से होगा क्या कि हल्का सा इसमें मीठापन आ जाएगा। तो देखिए, 10 से 15 मिनट बाद ये काढ़ा कितना अच्छा दिख रहा है। कलर भी इसमें बहुत ही अच्छा आ गया, बिल्कुल लेमन टी जैसा। तो हमारा काढ़ा जो है वो अब ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। तो मैं यहाँ पे इंडक्शन को अब बंद कर दे रही हूँ और इसे छान ले रही हूँ। अगर एक बार में खत्म ना हो फिर भी आप इसे ढक के रख सकते हैं। जब फिर दोबारा से आपको पीना हो तो इसे गर्म करके आराम से पी सकते हैं। और ये सिर्फ खांसी नहीं है, बहुत सारी चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको ठीक करने में। देखिए, इसमें कितनी सारी चीज़ें मिक्स हैं। तो ये देखिए, जो हमारा काढ़ा है वो बन के तैयार हो चुका है। तो इसको जब भी पीना हो तो आप कप में करें क्या कि सबसे पहले घी डाल लें। घी मैं यहाँ पे हाफ टेबल स्पून जितना डाल रही हूँ, और इसके बाद हमें करना है क्या कि इसे घी डाल के और उसके बाद मैं इसमें गर्म गर्म काढ़ा डाल दे रही हूँ। आप जितनी बार भी पिए तो घी डाल के ही इसे सर्व करें। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आपका खांसी हो, सर्दी हो, कुछ भी हो, आप ये बच्चों को भी दे सकते हैं क्योंकि कोई भी चीज़ें इसमें ऐसी नहीं है जो कि हार्मफुल है। बच्चों को, बड़ों को, हर किसी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।